तो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमर मंडल आर्ट। तो फ्रेंड चलिए शुरू करते हैं ड्राइंग का। और ये वाला ड्राइंग का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर देख सकते हो फ्रेंड। और मैं कौन कौन टूल्स यूज़ करूंगा वो भी लिंक दिया हुआ है मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो शुरू करते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड बहुत सारी फ्रेंड ने मुझे बोला है कि मैं जब कलर करता हूँ तो कलर का मेंशन नहीं करता हूँ। तो ये वाला वीडियो में आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। शायद आप लोग देख पा रहे हो कि वीडियो के बीच में मैं कलर का नेम दे दिया हूँ और दे रहा हूँ अभी तक। तो देख लो फ्रेंड, कलर का नेम मेंशन कर दे रहा हूँ फ्रेंड। और आप अगर मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड, क्योंकि मैं हर रोज़ इसी तरह का वीडियो छोड़ता रहता हूँ। तो इस तरह का वीडियो बहुत सारी है मेरे चैनल में, तो आप जाके विजिट करके पूरा सारा वीडियो देख सकते हो फ्रेंड। तो अभी तक तो फिलहाल ये वाला वीडियो देखो, वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होगा आपके लिए। तो वीडियो को देखते जाओ फ्रेंड। और फ्रेंड आप लोग अगर वाटर ड्रॉप्स इफेक्ट इस तरह का कुछ वीडियो ढूंढ रहे हो तो मेरे चैनल में दिया हुआ है, वहां से जाके उस तरह का ड्राइंग आप लोगों को मिल जाएगा। मेरे चैनल में विजिट करो फ्रेंड और देखो, बहुत सारी वीडियो मैं छोड़ता रहता हूं और इसी तरह का टॉपिक में ज़्यादातर छोड़ता हूं। तो आप मेरे चैनल में विजिट करके बहुत सारा वीडियो देख सकते हो। वाटर ड्रॉप्स में तो मेरा वीडियो बहुत सारी है, तो वीडियो को देखो फ्रेंड और अच्छा लगे तो लाइक कर देना।
तो फ्रेंड आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके जाना फ्रेंड, क्योंकि आप लोग जब भी लाइक और कमेंट करते हो तो मुझे बहुत खुशी मिलता है और नेक्स्ट वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है फ्रेंड। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि हमारा जो अमर मंडल आर्ट चैनल है उसका फैमिली को बड़ा करने के लिए आप लोगों का ही सपोर्ट चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो को भी शेयर कर देना फ्रेंड। मिलते हैं अगले एपिसोड में जल्दी लाने का कोशिश करूँगा। तब तक के लिए बाय।